जब इंसान की हड्डियां कमज़ोर होने लगती हैं तो जोड़ों से कटकट की आवाज़ आने लगती हैं। हड्डियों की बीमारियां कई तरह की होती हैं। कटकट की आवाज़ अगर जोड़ों से आती है तो इसे ऑस्टियोपोनिया का लक्षण माना जाता है। हड्डियों में दर्द के साथ उठने बैठने पर कटकट की आवाज़ ऑस्टियोपोनिया का मुख्य लक्षण है। इसके अलावा हड्डियों की अन्य कई बीमारी हैं जो शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की कमी की वजह से होती है। गठिया ऑस्टियोपोरोसिस जैसी गंभीर समस्या भी खान पान और एक्सरसाइज में ठीक से ध्यान न देने की वजह से हो सकती है। हम यहाँ पर हड्डियों की बीमारी से बचने और दर्द से राहत देने वाले घरेलू उपाय बता रहे हैं। बिना दवाइयाँ के इन 6 तरीकों से बनाएं हड्डियों को मजबूत। तो जाने बिल्कुल आसान से तरीकों के बारे में। कमज़ोर होती हड्डियों को पोषण देने के लिए कैल्शियम फूड का सेवन करना चाहिए। ज़्यादातर लोगों को दूध का सेवन करने से पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम मिल जाता है। अगर आप रोज़ाना 1 गिलास दूध पीते हैं तो आपके शरीर के लिए ज़रूरी कैल्शियम आसानी से मिल जाता है। दूध के अलावा हड्डियों में दर्द और कटकट की आवाज़ को कम करने के लिए पनीर का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। जोड़ों में दर्द की परेशानी है तो कच्चे पनीर का सेवन करना चाहिए। कच्चे पनीर के सेवन से दर्द की समस्या दूर होती है। हड्डियों में दर्द और कमजोरी को दूर करने के लिए हेल्दी डाइट लेनी चाहिए। हड्डियों के लिए हेल्दी डाइट में 2 ड्राई फ्रूट को शामिल करना चाहिए। रोजाना की डाइट में आप कम से कम 5 से 8 बादाम और 4 अखरोट का सेवन कर सकते हैं। बादाम में कैल्शियम की मात्रा होती है, वहीं अखरोट से ओमेगा 3 फैटी एसिड मिलता है। कैल्शियम के लिए आप डेली डाइट में संतरे का सेवन भी फायदेमंद होता है। संतरे के जूस या अन्य खट्टे फलों के सेवन से शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होती है। हड्डियों के पोषण के लिए साबुत अनाज का सेवन फायदेमंद होता है। भुना हुआ चना भी हड्डियों को मजबूत करने का काम करता है। चने में पाए जाने वाले पोषक तत्व हड्डियों की बीमारी से बचाने वाले होते हैं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।